ત્યાં સોલર સિસ્ટમ નિહાળી હતી સાથે જ લાભાર્થી સાથે વાર્તાલાપ કર્યો હતો અને બાદમાં સાડા દસ વાગે મહાત્મા મંદિર રિન્યુએબલ એનર્જી સમિટ નું ઉદ્ઘાટન કર્યું હતું અહી આંધ્રપ્રદેશના મુખ્યમંત્રી ચંદ્રબાબુ નાયડુ અને મધ્યપ્રદેશના મુખ્યમંત્રી મોહન યાદવ પણ હાજર હતા વડાપ્રધાને પ્રદર્શન નિહાળી ચરખો ચલાવ્યો હતો જ્યારે મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલે શાલથી સ્વાગત કર્યું ત્યારબાદ પીએમ મોદીએ અહીં સંબોધન કર્યું હતું સંબોધન દરમિયાન મોદીએ દીકરી માટે દસથી બાર લાખની બચત સમજાવતા કહ્યું કે એક નાનકડા પરિવારની મહિનાની વીજ ખપત બસો પચાસ યુનિટ છે અને સો યુનિટ વીજળી ઉત્પન્ન કરી વેચી રહ્યા છે

सेवन हंड्रेड मिलियन यानी सात करोड़ घर बना रहे हैं ये दुनिया के कई देशों की आबादी से भी ज्यादा है सरकार के पिछले दो तो टर्म में हमने इसमें से फोर हंड्रेड मिलियन यानी चार करोड़ घर बना चुके और तीसरे टर्म में हमारी सरकार ने 300 मिलियन बिलियन यानी तीन करोड़ नए घर बनाने का काम शुरू भी कर दिया है बीते 100 दिनों में भारत में 12 नए इंडस्ट्रियल सिटीज बनाने का फैसला किया गया है बीते 100 दिनों में एट हाई स्पीड रोड कॉरिडोर प्रोजेक्ट्स अप्रूव किए गए हैं बीते 100 दिनों में पंद्रह से ज्यादा नई मेड इन इंडिया सेमी हाई स्पीड वंदे भारत ट्रेन लॉन्च की गई है हमने रिसर्च को प्रमोट करने के लिए भी वन ट्रिलियन रुपीस का रिसर्च फंड बनाया है हमने इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए भी अनेक इनिशिएटिव्स अनाउंस किए हैं हमारा लक्ष्य हाई परफॉर्मेंस बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने का है और यह भविष्य इसी से जुड़ा रहने वाला है इसके लिए बायोई थ्री पॉलिसी को भी मंजूरी दी गई है साथियों बीते हंड्रेड डेज में ग्रीन एनर्जी के लिए भी कई बड़े फैसले लिए गए हैं हमें ऑफ शोर विंड एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए वायबिलिटी गेम फंडिंग स्कीम की शुरुआत की गई है इस पर हम 7000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने जाते हैं भारत आने वाले समय में 31000 मेगावाट हाइड्रो पावर जनरेट करने के लिए भी काम कर रहा है